पहले ये रील देखो, फिर हम कमेंट्स के मजे लेंगे। बहन बहन देख, मेरे एक्स बॉयफ्रेंड के पास रुको जरा। तो चलिए शुरू करते हैं। मीशो पे 250 रुपए के कपड़े पहने हुए और एटीट्यूड तो स्टारबक्स वाले। चिल्ड्रन बैंक ऑफ इंडिया। इतना एटीट्यूड भी नहीं अच्छा लगता शक्ल के हिसाब से। बात तो सही है।